तो आज हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपका SMPS अगर वॉइस कर रहा है, बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है उसका फ़ैन, तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना। आपको सबसे पहले अपने उसके स्क्रू ओपन कर लेना है। स्क्रू ओपन करने के बाद आपको सिंपली साइड के जो फ़ैन के स्क्रू होंगे उसको भी ओपन कर लेना है। ज़्यादा दिक्कत नहीं है इसमें, सिंपल है। दोनों तरफ के स्क्रू ओपन करने के बाद आपको सिंपली आपका जो फ़ैन होगा वो बाहर साइड निकल जाएगा। निकलने के बाद जो आपका स्टिकर जो लगा होगा फ़ैन पे एंड जो उसकी रबड़ होगी वो उससे बाहर निकालना है। उससे बाहर निकालने के बाद आपको जो ऑयल होगा उस ऑयल को गाइज उसके बीच में रख देना है। जैसे सिंपली देख सकते हो यहाँ पर ऑयल रख लेना है, ज़्यादा से ज़्यादा 1 से 2 बूंद गाइज काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, तो 2 बूंद तक रख देना है। तो 2 बूंद रखने के बाद वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना एंड आप अपना SMPS चेक कर सकते हैं।